हाउ टू लाइक एडिट वीडियो ध्रुव राठी, नितेश राजपूत, मोहक मंगल। अगर आपको इन सभी यूट्यूबर जैसी वीडियो एडिटिंग करनी है तो आपको जरूरत पड़ेगी साउंड इफेक्ट की, जो ये सारे यूट्यूबर्स अपने यूट्यूब वीडियो में यूज करते हैं। ये सभी यूट्यूबर जो साउंड इफेक्ट यूज करते हैं कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट होता है। अगर आपको ऐसे साउंड इफेक्ट की जरूरत है अपनी यूट्यूब वीडियो में यूज करने के लिए, एकदम सेम साउंड इफेक्ट मैं देने वाला हूँ। सिंपल सा इनको डाउनलोड करने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में गूगल ड्राइव की लिंक मिल जाएगी, इस पर क्लिक करके सभी साउंड इफेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ध्रुव राठी जैसी वीडियो एडिटिंग करनी है तो वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड ट्यूटोरियल मेरे यूट्यूब चैनल पर आने वाला है। मेरे यूट्यूब वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।